हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ह्यूमन बीइंग टैग पारस। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक और नए ईयरबड्स बोट एयर डॉप्स 131। चलिए शुरू करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। इसमें आपको मिलते हैं कलर वेरिएंट गोल्ड, ब्राइट, ब्लू, ब्लैक, ग्रीन्स, कनेक्टेड एवरी मूवमेंट, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट, ब्लूटूथ 5.0, सिग्नेचर साउंड फॉर म्यूजिक लवर्स, लाइट वेट, 60 घंटे का प्लेबैक टाइम, 650 mAh की बैटरी। प्लीज़ सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल ह्यूमन बीइंग टैग पारस। थैंक यू फ्रेंड्स। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें वीडियो। थैंक यू फ्रेंड्स।